हेलो जेंटलमैन, तो एक बहुत ही ख़ास खबर है। ये हमारे पास सोनी का एम्प आया है और काफ़ी सारे सोनी के एम्पलीफायर जिसमें प्रॉब्लम आती है वो ये कि इसमें साउंड नहीं आता। ठीक है जी, आप सभी को शिकायत रहती है, तो वो हमने जो नुस्खा है वो ढूंढ लिया है, इसका इलाज ढूंढ लिया है। सो करना क्या है, बहुत ही आसान है। देखिए मेरे पास एक कैसेट है, तो मैं कैसेट लगाई, प्ले की, देखिए इसकी लाइट चल रही है, इल्यूमिनेशन लाइट लेकिन इसमें सिर्फ आवाज़ नहीं आ रही, सिर्फ आवाज़। करना क्या है, आप इन सेटों को पिछले 8-10 साल से इस्तेमाल नहीं करते, 5 साल से इस्तेमाल नहीं करते, पड़ा रहने देते हैं, जिस वजह से धीरे धीरे ये जाम होना शुरू हो जाता है। और जेंटलमैन यहाँ पे देखिए, तो इसके नीचे लेंस होता है, वो लेंस ही इसकी आवाज़ लेके आएगा। सबसे पहले हमें क्या करना है, ये सीडी ट्रे के बिल्कुल नीचे है, ध्यान से यहाँ का करंट होता है, टच मत कर लेना। तो यहाँ से इसकी पुली को घुमाना है, ये पुली को इस तरह से रोटेट कीजिए तो ट्रे हमारी बाहर आने लग जाएगी। ये मैं मैनुअली कर रहा हूँ, बहुत ही आसान है। ये आ गई बाहर। अभी देखिएगा, अभी तुरंत एकदम से आवाज़ आ जाएगी। ये लेंस जो है ये पीछे गया हुआ है और मैं इसको आगे लेके आऊँगा। देखिए ज़रा, आवाज़ आ जाएगी, आ गई आवाज़, आ गई आवाज़, आ गई। ठीक है जी, तो परफेक्ट, प्रॉब्लम सॉल्व होगी। ऑल राइट। और जेंटलमैन, इस तरह से सिर्फ लेंस की प्रॉब्लम होती है। जिस किसी भाई के सिस्टम में आवाज़ नहीं आ रही तो ये नुस्खा अपना के देख ले। आपका दिन शुभ रहे जी। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू।